अपने हाथों को इंस्टेंट गोरा बनाने के लिए रेमेडी होममेड। नमक से बनाएं स्क्रब और हाथों को 10 मिनट तक स्क्रब करें और देखें इंस्टेंट गोरा और स्मूथ बनेगा। तो आइए बनाते हैं। कैसे बनता है? सबसे पहले एक बॉल ले लें, थोड़ा इसमें 1 चम्मच नमक और थोड़ा सा कोकोनट ऑयल। दोनों को मिला लें। इसे हाथ से रखें और ऊपर से स्क्रब करें। इसे आप 10 मिनट तक करिए और देखिए इंस्टेंट ग्लो आएगा आपके हाथों पे। आप करना चाहें तो पैर पे भी कर सकते हैं। जैसे पार्लर जाने का टाइम नहीं है तो आप घर पे ही पेडिक्योर मैनिक्योर की तरह आप इसको कर सकते हैं और गोरा भी लगेगा इससे। थोड़ा सा वाइट भी रहता है, ब्लैक हेड्स हटाता है। ऐसे ऐसे करके स्क्रब करते रहिए जहाँ जहाँ ब्लैक हेड्स है। ज़्यादा जोर से नहीं करना है, हल्के हल्के हाथों से। कोकोनट ऑयल से स्मूथ रहता है, हाथ रहेगा। सर्दियों में अच्छी रहती है इससे। सर्दी में रूखे हो जाते हैं हाथ ना, इसके लिए भी अच्छा होता है ये। इसीलिए हफ्ते में 1-2 बार करिएगा। जो नए हैं वो अच्छा हो जाता है, गोरा भी हो जाता है हाथ और सॉफ्ट भी रहता है इससे। फिर 10 मिनट बाद आप अपने हाथ धो लीजिए। फिर देख और अब देखिए हाथ कितना मुलायम हो गया और सॉफ्ट। जैसे मन कर रहा है इसको छूते ही रहें। कहीं पार्टी फंक्शन में जाइएगा शादियों में, हाथ मिलाने में भी आपकी कोई झिझक नहीं होगी। इससे लगेगा कि हाँ एकदम सॉफ्ट है। जैसे वो नहीं होता है सर्दी में दाना दाना खरखरा हो जाता है, वो नहीं है अब, एकदम सॉफ्ट। तो आप लोग घर पे ट्राई करिए और देखिए कैसा रहता है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, शाइनिंग ब्यूटी।
प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। और इवन एक लाइक तो बनती है, प्लीज़ आप लोग लाइक तो कर ही सकते हो। मिलती हूँ अब नेक्स्ट वीडियो में।